अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। मैं बात कर रहा हूं सेठी प्लाजा बाजार नंबर 3 गुजरावाला से। आज हम 12 मॉडल करोला के रेडिएटर की मोटर रिपेयर करेंगे। बढ़ते हैं आज की वीडियो की तरफ। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा।
उम्मीद है नाज़रीन वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। मज़ीद वीडियो के लिए हमारे चैनल पर विज़िट करें। मिलते हैं नाज़रीन एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।